ये सब कुछ आपने सीख लिया, लेकिन अभी इसमें एक बहुत बड़ी कमी है इस सब में। आपने सब कुछ सीखा, सब कुछ आपको पता लग गया कि टेक्स्ट कैसे यूज़ करने हैं, कौन सा किस तरह का टेक्स्ट कहाँ पे यूज़ करना है। आपने मोशन ग्राफिक्स भी सीख ली कि कौन से आप जो है वो ऑब्जेक्ट एलिमेंट वगैरह जो आइकन्स होते हैं या शेप्स होती हैं वो आप अपनी वीडियो में कहाँ कैसे यूज़ कर सकते हैं। उस पर आपने जो है वो मज़ीद एनिमेशन भी देख ली कि उन्हें किस तरह एनिमेट किया जाता है। लेकिन ये सब करने के बाद भी अभी आपकी जो बिरयानी की प्लेट है, देग है बिरयानी की, वो बिल्कुल फीकी है, सिर्फ एक चीज़ की कमी की वजह से, जिस पे हम आज बात करेंगे, वो है साउंड इफ़ेक्ट्स। साउंड इफ़ेक्ट अब क्या है? साउंड इफ़ेक्ट वो चीज़ है जो आपकी वीडियो को बहुत अच्छा भी बना देता है, जो आपकी वीडियो का बेड़ा गर्क भी कर देता है। जो आपकी ऑडियंस आपके साथ इंगेज रहती है वो सिर्फ और सिर्फ साउंड इफ़ेक्ट की वजह से इंगेज रहती है। जो वो देख रहे होते हैं, अगर तो साथ कानों को भी वही महसूस हो रहा होता है तो दिमाग सेटिस्फाई रहता है, मुतमईन रहता है और उसकी तरफ मुतवज्जो रहता है। लेकिन अगर वीडियो में दिखाया जा रहा है कोई रो रहा है और जो है आपने साउंड इफ़ेक्ट लगा दिए हंसने का, तो सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा। अच्छा सर, हमें इसको क्रिएटिव वे में यूज़ करना नहीं आ रहा। असल में ना आपने क्रिएटिव वे में काम किए ही नहीं है। आप में से अक्सर लोगों ने, मैंने कहा कमर्शियल वीडियो बनानी है, कुछ करना है, तो आपको चाहिए था आपसे। अब बंदा क्रिएटिव कैसे होता है? बंदा क्रिएटिव होता है रिसर्च से, पढ़ने से, ठीक है, या देखने से। तो मैंने आपको कहा था कि आपने जाना है किसी भी प्रोडक्ट की, आपने गूगल यूट्यूब से वीडियोस देखनी है, आइडिया लेना है, फिर आपने बनानी है। लेकिन किसी ने भी, मतलब कि किसी ने कोशिश ही नहीं की। आपने कहा कि ठीक है असाइनमेंट है, हमने कौन से पैसे दिए हैं कि हम बनाना ज़रूरी है, बना लेंगे, नहीं तो सर ने क्या कहना है, हमें कुछ भी नहीं कहना। सही बात है, मैंने क्या कहना है, मैंने हाथ पकड़ के थोड़ी पढ़ाना है आपको। तो किसी ने जहमत तक नहीं कि जाके गूगल पे सर्च करे, जाकर देखे, यूट्यूब पे सर्च करे, कोई ऐड देखे, वहाँ से आइडिया ले, फिर अपना ऐड बनाए। नहीं, आपका मुशाहिदा जितना अच्छा होता है उतनी ज़्यादा आप में क्रिएटिविटी आती है। जब आपके पास मुशाहिदा ही नहीं होगा, आपके दिमाग में बहुत कुछ आ रहा होगा, लेकिन आपको समझ नहीं आएगी कि ये बनाना कैसे है। एक हल्की सी ना आपको एग्जांपल देता हूँ कि क्रिएटिव होना क्या होता है। अब देखें, मैं आया एनोटेशन में, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से आकर मैंने ये एक शेप ले ली, इसका कलर मैंने कर दिया यहाँ से रेड। ये एक मैंने रेड शेप ले ली, इसी की मैंने कॉपी ली, पेस्ट किया, और उसके बाद इसका मैं कलर यहाँ से कर देता हूँ ये वाला। उसके बाद इसी की मैं कॉपी लेता हूँ, आगे मैं पेस्ट कर देता हूँ, इसका मैं कलर दे देता हूँ। सबको उठा के मैंने सेंटर में रख दिया। अब जब मैं इसे प्ले करूँ, अगर बहुत जो है वो स्लो एनिमेशन लगेगी आपको, मैं क्या करता हूँ, 1 सेकंड तक ये लेता हूँ यहाँ से, 1 सेकंड तक ये ली। उसके बाद आया, इसकी भी ड्यूरेशन मैं कर देता हूँ 1 सेकंड, और उसके बाद इसकी भी मैं ड्यूरेशन कर देता हूँ 1 सेकंड। मैं आता हूँ, मैं टेक्स्ट में नाम लेता हूँ, यहाँ पे ना मैं लिख लेता हूँ सलमान सदीकी, और इसको मैं यहाँ से कर लेता हूँ बोल्ड।
अब देखें, ऐसे लग रहा है जैसे लाइटें चल रही हैं, कलर चेंज हो रहे हैं। अब मैंने क्या किया है, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ मैंने एक चीज़ इसमें लगाई है, यूज़ किया कि यार मैं इसको कैसे यूज़ करूँ। अब ये क्रिएटिविटी कहाँ से आई? जब आप ऑब्ज़र्व करेंगे, लोगों की वीडियोस देखेंगे, ठीक है, आप हर एक चीज़ में ना, मैं ना अक्सर फ़िल्म देखता हूँ ना, तो मेरे दोस्त मेरे साथ बैठकर नहीं देखते, क्योंकि ना मैं सारा मज़ा ख़राब कर देता हूँ। मैं जब भी कोई फ़िल्म देख रहा होता हूँ ना, मैं उसकी स्टोरी में इतना इन्वॉल्व नहीं होता। मैं उसमें देख रहा होता हूँ इसमें डायरेक्शन किस तरह की गई है, कैमरे के लिए कौन से एंगल यूज़ किए गए हैं, इस कैमरे के लिए कौन सा एंगल यूज़ किया, फिर ये शॉट इन्होंने कैसे लिया, इसमें इन्होंने ये इफ़ेक्ट क्यों डाला, कैसे डाला, किस वजह से डाला, उसके साथ कौन सा साउंड इफ़ेक्ट यूज़ किया। तो ना मैं वो गलतियाँ उनके निकाल रहा होता हूँ। तो मेरे दोस्त बैठ के ना मेरे साथ कोई फ़िल्म मूवी नहीं देखते, वो कहते हैं कि मज़ा मैंने ख़राब कर देना, और सही बात है, मैं मज़ा ख़राब कर देता हूँ। जहाँ इमोशनल सीन होते हैं वहाँ मैं कहता हूँ ये देखो, आंसू भी सही तरह नकली नहीं निकल रहे इनके, कि बंदे इससे अच्छा कोई ग्लिसरीन यूज़ कर लेता है, कोई छोड़ डाल लेता है। तो बात दोबारा बात वहीं आ गई। देखें ना, अब टाइम ड्यूरेशन में इसका और भी कम कर देता हूँ। जितना मैं कम करूँगा, इन्हें करीब करीब कर दूँगा, उतना ही एनिमेशन इसकी फास्ट हो जाएगी। अब इसको सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से उठाकर दोबारा इसको पेस्ट कर देते हैं यहाँ पर। अब देखें बॉक्स हैं, जस्ट मैंने बॉक्स का कलर चेंज किया, लेकिन ये अब जब ये वीडियो प्ले हो रही होगी तो ऐसे लगेगा जैसे लाइटिंग इफ़ेक्ट दिया हुआ है। इस तरह का आप कोई इफ़ेक्ट देना चाहें, आप टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहें, आप वो भी कर सकते हैं। अब इसी तरह मैं आऊँ, यहाँ से मैं कट लगा के टेक्स्ट का कलर भी साथ चेंज कर सकता हूँ इसमें, तो वो यूँ लगेगा टेक्स्ट का कलर चेंज हो रहा है। हम बात कर रहे थे साउंड इफ़ेक्ट की। अब ये मैंने एक वीडियो बनाई है, कोई साउंड नहीं है, क्योंकि साउंड इफ़ेक्ट इसमें नहीं डाले। अब जब तक साउंड इफ़ेक्ट नहीं डालेंगे ना, इसमें मज़ा नहीं आएगा। अब देखें इसमें कौन सा साउंड इफ़ेक्ट लगना चाहिए। इसमें लाइट ऑन ऑफ का जो साउंड इफ़ेक्ट होता है वो लगाना चाहिए। तो वो कैसे लगेगा, मैं आता हूँ, चलते हैं गूगल पर, ठीक है, लाइट ऑन ऑफ साउंड इफ़ेक्ट मैंने लिखा, ये एक मिल गया, इसको मैंने कर लिया डाउनलोड। यहाँ आकर मैंने इस वीडियो का लिंक दिया, स्टार्ट, तो उसके बाद ऑडियो में मैं आ जाता हूँ। मैं क्या करता हूँ, ऑडियो कर लेता हूँ डाउनलोड, ये ला कर रखा मैंने इस पर। अब देखें ये इस जगह से चेंज हो रही है, तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं जूम करूँगा, ये वेव नज़र आ रही होगी आपको इसकी ऑडियो की। पहले तो इसमें से सेपरेट कर लेते हैं ना ऑडियो और वीडियो, ये तस्वीर हम डिलीट कर देते हैं, हमें नहीं चाहिए। अब इसको सेम मैंने इस कट के ऊपर रखना है कि ये जो है जैसे ही ये चेंज हो तो फ़ौरन से क्या करे, एक साउंड इफेक्ट दे। देखें अब इस पे रखा मैंने ये। अब मैं क्या करता हूँ, आगे भी मैं अगर यही लगा दूँ तो इधर से ये वाला इसको मैं स्प्लिट कर लेता हूँ। ये बीच में जो खामोशी है ये हमें नहीं चाहिए, इसको मैंने यहाँ से जो है वो ट्रिम कर दिया। अब देखें दूसरा मुझे साउंड इफ़ेक्ट चाहिए सेम इस जगह पे, तो मैं आऊँगा यहाँ पर, थोड़ा सा इसे पीछे रखेंगे ताकि हमारी जो ऑडियो है वो सेम इसी पॉइंट पर निकले। देखें इस तरह मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को कॉपी करता हूँ और आगे चलकर हम पेस्ट कर देते हैं इन्हें। ये अब पहले आएगा, ये थोड़ा सा इसको मैं कर देता हूँ और आगे, ठीक है। और उसके बाद इसको पकड़ के यहाँ से मैं आता हूँ,
ये रख देते हैं यहाँ पर इसके साथ। दोबारा इसको मैंने यहाँ से इनको कॉपी किया, यहाँ पर रख दिया और इसको मैंने रख दिया यहाँ पर। अब देखें अब कैसा लग रहा है आपको। ये होते हैं हमारे पास साउंड इफ़ेक्ट। मैं दोबारा ओपन करता हूँ, अब सुनाता हूँ आपको। अब देखें, पहले मैंने अब इसको ख़त्म कर दिया बग़ैर अभी ना आप इसके सुने म्यूज़िक के, अभी पीछे साउंड इफ़ेक्ट नहीं आएंगे, तो ये वीडियो इस तरह से है। लेकिन अब ये मैंने साउंड इफ़ेक्ट यहाँ से इसके ऑन कर देता हूँ जो मैंने लगाए हैं, अब आपको सुनाई देंगे। अब देखें, सुने, अब क्या फील हो रहा है आपको। ऐसे लग रहा है ना कि जैसे कोई लाइट ने चेंज कर रहा है, इसकी बटन ऑन ऑफ कर रहा है। तो ये होता है साउंड इफ़ेक्ट का कमाल कि आप साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से और कैसे यूज़ कर सकते हैं। साउंड इफ़ेक्ट वो चीज़ होता है, आपने चाहे वीडियो बनाई हो, 2 लाख रुपए आपने लगाया हो, पूरा सेट रेडी किया हो और आपने मतलब लाखों लगा दिए हो, बहुत अच्छी आपने वीडियो बनाई हो, लेकिन उसमें साउंड इफ़ेक्ट सही तरह अगर यूज़ नहीं किया गया तो आपकी वीडियो ख़राब, देखने वाले को मज़ा ही नहीं आएगा। वही आपने मोबाइल से वीडियो बनाई हो या सिंपल आपने शेप्स वगैरह की मदद से कोई वीडियो बनाई हो, उसमें आपने साउंड इफ़ेक्ट यूज़ किया हो उसी तरह का कि जो ऐसे उस वीडियो में है, तो फिर क्या होगा, फिर पता लगेगा कि वाकई ये वीडियो, मतलब कि एक साउंड इफ़ेक्ट वो नमक है पड़ा जो अगर देग में ज़्यादा डल जाए तो भी बिरयानी का जायका ख़राब हो जाता है, अगर कम डल जाए या ना डले तो भी बिरयानी का जायका ख़राब हो जाता है। साउंड इफ़ेक्ट नमक का काम करते हैं। नमक जितना हस्बे जायका होगा, ठीक है, हस्बे ज़रूरत होगा, उतना अच्छा लगेगा। बहुत ज़्यादा भी आपने यूज़ नहीं करना कि जो है। अब ये एक मैंने एग्ज़ाम्पल दी, ये मेरे ऐसे माइंड में आया, मैंने अभी आपको यहाँ पर बना के दिखा दिया। मुझे नहीं पता था मैं आपको इस तरह लाइटें चेंज करके इसकी दिखाऊंगा कि कैसे चेंज हो रही होती हैं, क्या हो रहा होता है, फिर मैं उस पर इफ़ेक्ट भी आपको बटन का लगा के दिखाऊंगा। बिल्कुल यही काम होता है जब हम कोई ट्रांजिशंस यूज़ करते हैं। मतलब मैं कोई सी वीडियो लेकर आ जाता हूँ। अब देखें, ये एक वीडियो है, ये मैंने एक चैनल बनाया था, अभी भी मौजूद है, लेकिन काम नहीं कर सका उस पर। इसमें ना सिर्फ यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट है, जहाँ पे ना आपको ऑडियो वाली वेव नज़र आ रही होगी, ये यहाँ पर। बाकी इसमें अभी मैंने कुछ भी नहीं डाला। और देखें वो साउंड इफ़ेक्ट मैंने क्या डाला है इसमें। ठीक है, ये है साउंड इफ़ेक्ट। अब साउंड इफ़ेक्ट से ना पता चला कि वाकई उसके सर पे कोई चीज़ सही तरह आके लगी है, जैसे लगनी चाहिए आपके सरों पे भी। ठीक है, अब यही अगर मैं इसको बंद कर दूं तो आप सुने, यही अगर इसकी जगह मैं कोई और साउंड इफ़ेक्ट लगा दूं, ठीक है, मतलब मैं आता हूं यहाँ पर, दोबारा हम चलते हैं गूगल पे, ट्रांजिशन साउंड इफ़ेक्ट, ये मैंने एक सर्च किया और अब मैं ये यूज़ करता हूँ। अब आ जाते हैं, मैंने डाउनलोड किया। अब पहले ना किसी ठोस चीज़ के गिरने का साउंड इफ़ेक्ट था, तो उसमें आपको सुने कैसा लगा। आपको भी आपके कानों ने जब सुना तो आपके दिमाग को भी लगा कि वाकई कोई करारेदार चीज़ लगी है सर पे। ठीक है, लेकिन यही अगर इसकी जगह ना मैं यूज़ कर लेता हूँ ये वाला साउंड इफ़ेक्ट। ठीक है, मैं सेपरेट ऑडियो करता हूँ, यहाँ से ये डिलीट की, ये ऊपर हमारे पास आ गया साउंड इफ़ेक्ट। ये नीचे वाले को मैं ऑफ़ करता हूँ, ऊपर वाला यूज़ करता हूँ। ठीक है, अब वैसे लग रहा है कोई हल्की सी चीज़ आई है, वो मज़ा नहीं आ रहा सुनने में। तो इस तरह साउंड इफ़ेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। अब यही मैंने एक मिसाल दी, मैं आपको असल में लेके जा रहा था थोड़ा सा आगे समझाने के लिए। मैं मुख्तलिफ यहाँ पे ले लेता हूँ, एक मैं ये ले लेता हूँ, एक तो यही वीडियो ले लेते हैं, चलो आ गई है तो इस्तेमाल ही कर लेते हैं इसे। उसके बाद ये एक मैं इमेज ले आया, ये एक तस्वीर है, ठीक है।
अब ये तस्वीर भी चेंज होना, तो मैं क्या फ़ील करवाना चाहता हूँ लोगों को, क्या सुनवाना चाहता हूँ, वो मैं साउंड इफ़ेक्ट लगा सकूँ। यहाँ पे आप जाएंगे, आप जस्ट यूट्यूब पे जाएं, साउंड इफ़ेक्ट आप लिखें, सर्च करें, साउंड इफ़ेक्ट सुने, तो आपको पता चलेगा कितने साउंड इफ़ेक्ट यहाँ पर मौजूद हैं। मैं आता हूँ यहाँ पर। अब जैसे मैंने ये एक मुख्तलिफ साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, ये एक ना वीडियो है उनकी। मैं आता हूँ यहाँ से ना सेपरेट ऑडियो वीडियो करता हूँ, ये वीडियो मैं कर देता हूँ डिलीट मुझे, क्योंकि ऑडियो चाहिए। अब यहाँ पर मैं आता हूँ, ये बिल्कुल कट के ऊपर रखा मैंने कि ये वाला साउंड मुझे चाहिए यहाँ से, और ये मैंने कर दिया इसको यहाँ से स्प्लिट, और हमने कर दिया आगे कि अभी हमें ये नहीं चाहिए। अब मैं आता हूँ, देखें अब एक चीज़ तो आई, लेकिन इतनी ज़्यादा फील ना हुई, क्योंकि उसमें वीडियो इफ़ेक्ट ऐसा कुछ नहीं था। उसी को अगर हमने फील करना है तो मैं क्या करता हूँ, ये इफ़ेक्ट लगा देता हूँ इस पर, इसका ड्यूरेशन थोड़ा सा कम कर देते हैं। अब जब इसको प्ले करें तो इस तरह आप यहाँ पर डोर खुलने का इफ़ेक्ट लगा दें तो वही फीलिंग आएगी। यहाँ पर इसको अगर मैं डिलीट कर दूँ, और यहाँ से ये एक इफ़ेक्ट है थोड़ा सा बड़ल हो के जूम होने वाला, ये तो ये आप लोगों को क्या सुनाना चाहते हैं, कैसे सुनाना चाहते हैं, ये होते हैं हमारे पास साउंड इफ़ेक्ट। जहाँ पे आपने आकर पहले तो रिव्यू देना है कि कोर्स कैसा रहा, ठीक है, क्या सीखा आपने। फ्री का नाम आपने यूज़ नहीं करना, ठीक है, कि हमने फ्री सीखा, बस सीखा है, मैंने आपको सिखाया है कि आप लोग कुछ सीख जाओ, तो उसमें आपने ये मेंशन नहीं करना कि फ्री है। हम गलती ये भी करते हैं कि रिव्यू में ना फ्री कर देते हैं, तो जब कोई पढ़ता है तो वो बाकी चीज़ उसके लिए आपने जो कुछ सीखा होता है, रिव्यू दिया होता है, तो वो उसके लिए ना फिर क्या कहते हैं, अहमियत नहीं रखता। फ्री वाला वर्ड ना उसके लिए अहमियत रखता है। तो इसलिए कहीं भी आप रिव्यू दें, कुछ भी दें, ये एक प्रोफेशनल वे भी है, खुद थोड़े से प्रोफेशनल हो आप, कि अगर आपने किसी ने आपके साथ जो है ना फ्री भी सिखा दिया आपको, तो आपने रिव्यू देते हुए नहीं कहना कि फ्री सिखाया आपने, भाई सिखाया। अगर एक बंदे ने सिखाया है तो उसने टाइम दिया, उसने सिखाया, चाहे फ्री सिखाया, जैसे भी सिखाया। एक काम तो ये करना है आपने, यहाँ पर आकर रिव्यू देना है। दूसरा काम ये करना है आपने ना अपनी वॉल पर भी ना एक पोस्ट करनी है रिव्यू के हवाले से। तो ये तो हो गया रिव्यू, एक काम आपने यहाँ पर भी रिव्यू देना है, अपनी वॉल पर भी एक पोस्ट लगानी है, चाहे उसमें डिजिटल हब ग्रुप को मेंशन कर दें, चाहे मेरी प्रोफाइल को आप मेंशन कर दें। लिंक नहीं देना, मेंशन कर सकते हैं, लिंक नहीं देना, ना ग्रुप का वहाँ पर देना, ना मेरी प्रोफाइल कहाँ, मेंशन करके दे दें तो दे दें। दूसरी आप लोगों के ज़िम्मे क्या काम है, दूसरा आप लोगों के ज़िम्मे ये काम है कि मंडे से वाइट बोर्ड एनिमेशन का कोर्स स्टार्ट है, उसकी भी आपने जो है आप लोगों ने प्रमोशन करनी है, मैं भी करूँगा अपने तौर पे, लेकिन उसमें भी आपने लोगों को जो है वो लेकर आना है कि अगर कोई सीखना चाहता है आपकी वजह से तो शायद वो आके सीख ले। बस ये दो काम है आपके, बाकी ज़िंदगी बखैर मुलाकात होती रहेगी। मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।